आपने फिल्मों में हवा में उड़ते पैसों की तस्वीरें तो कई बार देखी होंगी, लेकिन क्या कभी रियल लाइफ में ऐसा नजारा देखा है? अगर नहीं देखा तो अब देख लीजिए। कोलकाता में एक बिल्डिंग से अचानक नोटों की बारिश होने लगी। 2000, 500 और 100 रुपये के नोट अचानक हवा में उड़ने लगे। बिल्डिंग से होती नोटों की इस बारिश को देखकर हर कोई हैरान रह गया। लोगों को समझ नहीं आ रहा था कि आखिर इतने सारे नोट अचानक से आसमान में कैसे उड़ने लगे। बिल्डिंग से नोटों की बारिश होने के बाद बारी थी नोटों के बंडल गिरने की। आसमान से 2000, 500 और 100 रुपये के नोट के बंडल गिर रहे थे। नोटों के कुछ बंडल बिल्डिंग की खिड़की पर अटक गए, जिन्हें खिड़की से नीचे गिराया गया। ये पूरा नजारा कोलकाता की बिल्डिंग में देखने को मिला। यहाँ आयात निर्यात व्यवसाय से जुड़ी निजी फर्म के ऑफिस में DRI अधिकारी तलाशी लेने पहुंचे थे। छापेमारी की इस खबर से पूरे ऑफिस में हड़कंप मच गया और दफ्तर के अंदर खिड़की से करीब 8 से 10 लाख रुपए के 500 और 2000 के नोटों की गड्डियां नीचे फेंकी गई। हालांकि इस मामले की अभी तक कोई पुख्ता जानकारी नहीं मिल सकी है कि आखिर ये कंपनी किसकी है और किस वजह से यहाँ छापा मारा गया था। न्यूज़ के अपडेट्स के लिए सब्सक्राइब करें दिल्ली 99।